में लगे रहते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हमारी धरती पर मौजूद सबसे बड़े जंगल अमेज़न रेन फॉरेस्ट की। धरती का दिल कहे जाने वाला यह जंगल अपने अंदर काफी बड़े और अनसुलझे रहस्यों को संजोए बैठा है। ये जंगल इतना घना है कि यहाँ के कई इलाकों पर तो आज तक सूरज की रोशनी तक भी नहीं पहुँच पाई है। इस जंगल के अंदर दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी भी बहती है। यह नदी काफी खूबसूरत तो है ही, लेकिन इसी के साथ यह काफी भयानक और डरावनी भी है। इस नदी के अंदर ऐसे ऐसे खतरनाक जीव रहते हैं जिन्हें देखने के बाद अच्छे अच्छों को डर से बोलती बंद हो जाती